hey everyone, this is Ananya and I welcome you all in Ananya's tutorial. So today's topic is about Siberian crane. तो आप लोगों ने बहुत सारे बर्ड्स को देखा होगा जो एक प्लेस से उड़कर दूसरे प्लेस पे जाता है माइग्रेशन के लिए, ब्रीडिंग के लिए एंड क्लाइमेट चेंज की वजह से भी। तो आज हम बात करने वाले हैं उन्हीं बर्ड्स में से साइबेरियन क्रेन के बारे में। तो ये बर्ड्स जो होते हैं वो मेनली 3 ग्रुप्स में डिवाइड होते हैं। फर्स्ट ईस्टर्न ग्रुप जो साइबेरिया से चाइना तक ट्रैवल करते हैं एंड सेंट्रल ग्रुप जो साइबेरिया से इंडिया में आते हैं एंड जो थर्ड ग्रुप होता है वो वेस्टर्न रसिया से ईरान तक जाते हैं। एंड इंडिया में जब ये आते हैं तो भरतपुर नेशनल सेंचुरी जो राजस्थान में सिचुएटेड है वो वहाँ पे रहते हैं, वहाँ ज़्यादातर वहीं पे दिखते हैं। एंड इंडिया में जनरली विंटर सीजन में आते हैं, मीन्स अप्रॉक्स मिड अक्टूबर में आते हैं एंड मार्च टू अप्रैल तक चले जाते हैं। और ये यहाँ तक आने के लिए 5000 to 6000 किलोमीटर इन्हें डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ता है। एंड इस टाइम ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान में लोग इनकी हंटिंग करते हैं, जिसकी वजह से ये बहुत कम हो रहे हैं। सो जैसे हमारी फैमिलीज़ होती है वैसे इनकी भी फैमिलीज़ होती है और इनके फैमिली में अप्रॉक्स 12 to 15 क्रेन्स रहते हैं एंड ये ओवनीवोरस होते हैं। सो ये नॉन वेजिटेरियन एंड वेजिटेरियन दोनों होते हैं। ये फिश भी खाते हैं, एनिमल्स, रोडेंट सब खाते हैं, रूट्स खाते हैं, सीड खाते हैं। एंड इनके जो नंबर्स हैं वो बहुत ही डिक्रीज़ होते जा रहे हैं बहुत जल्दी, बिकॉज इन पॉपुलेशन बढ़ रहा है इसकी वजह से। एंड एग्रीकल्चर के लिए लोगों को लैंड चाहिए, इसलिए वेट लैंड्स को वो लोग ख़त्म कर दे रहे हैं। एंड अब ये केवल 3500 to केवल 4000 बचे हुए हैं और इनका वेट अप्रॉक्स फ्रॉम 5 to 8 kg होता है एंड ये 36 ईयर्स तक ज़िंदा रह सकते हैं। एंड आपको पता है जो लॉन्गेस्ट लिविंग क्रेन था उसका नेम वुल्फ था एंड वो 83 ईयर्स तक जिंदा। इन्हें पूरी वर्ल्ड का लॉन्ग ट्रैवल माइग्रेटरी बर्ड्स बोला जाता है, बिकॉज इन्हें जब तक इनके लायक, इनके सूटेबल कंडीशन सेल्टर ना मिली है तब तक ट्रैवल करती हैं। एंड सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स ये है कि रात को ये 1 लेग पर खड़े होकर सोती हैं एंड जब ये 1 प्लेस से दूसरे प्लेस तक जाती हैं, ट्रैवल करते हैं, तब इन्हें बहुत सारी चीज़ों से सफ़र करना पड़ता है, जैसे हंटिंग जो कि स्पेशली पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में होता है। और इन्हें हिमालयाज़, रिवर्स, सीज़ बहुत सारी चीज़ें क्रॉस करके मिलियन किलोमीटर्स ट्रैवल करके ये दूसरे प्लेस तक जाती हैं। सो दिस वीडियो वॉज till here, and if you enjoy the video please subscribe my channel and like it. Thank you.